मायके जाते वक्त हर बेटी के चेहरे पर मुस्कान होती है, लेकिन लौटते वक्त उसकी आंखों में आंसू, क्योंकि उसे मालूम है माँ जैसा प्यार कहीं और नहीं मिलता। Download ShareChat. मायके जाते वक्त हर बेटी के चेहरे पर मुस्कान होती है, लेकिन लौटते वक्त उसकी आंखों में आंसू, क्योंकि उसे मालूम है माँ जैसा प्यार कहीं और नहीं मिलता। Download ShareChat. शिव ही शिव है, दूसरा कोई नहीं है। एकमात्र परमात्मा, दूसरा कोई नहीं। सब शास्त्र केवल रास्ता बताते हैं, प्राप्ति आपसे होगी, आपसे। आपकी विकल्प